हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल फूड क्वेस्ट को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सबसे पहले वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। हाय फ्रेंड्स, फूड क्वेस्ट के किचन में मैं स्वरा आज आप लोगों के लिए मॉनसून स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ। आज मैं आप लोगों को स्वीट कॉर्न सूप बनाना सिखाने वाली हूँ, जिसका मज़ा आप इन मॉनसून में उठा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस स्वीट कॉर्न सूप की रेसिपी बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 1 कटोरी बॉइल्ड कॉर्न, 1 कटोरी बॉइल्ड कॉर्न का पेस्ट। यहाँ पे मैंने बॉइल्ड कॉर्न को क्रश कर लिया है। हम सूप में बॉइल्ड कॉर्न और बॉइल्ड कॉर्न का पेस्ट दोनों यूज करने वाले हैं। 1.5 बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर। इस कॉर्नफ्लोर का यूज हम स्लरी बनाने के लिए करेंगे, जिससे सूप थिक होगा। 2 बड़े चम्मच बटर। कटी हुई सब्जियों में मैंने यहाँ पे गाजर लिया है, इसे भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। और फ्रेंच बीन्स, इसे भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। 1 टेबलस्पून विनेगर, सॉल्ट एज पर टेस्ट, 1 कटोरी फुल फैट दूध, ½ टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर और 1 टेबलस्पून जितना गार्लिक पेस्ट। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कॉर्नफ्लोर के अंदर मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर कॉर्नफ्लोर की स्लरी प्रिपेयर कर लूँगी। इस स्लरी को हम सूप को थिकन करने में यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई को हम हीट कर लेते हैं। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए हम इसके अंदर बटर ऐड कर देंगे। आप चाहें तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर बटर से ये सूप टेस्टी लगता है। अब बटर मेल्ट हो जाए उसके बाद हम इसके अंदर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। अब इस गार्लिक पेस्ट को हमें हल्का सा ही फ्राई करना है, इसे ब्राउन नहीं होने देना है। बस स्लाइटली इसका रॉ स्मेल निकल जाए इतना सा हम इसे सौते करेंगे। अब इसके अंदर हम चॉप्ड वेजिटेबल्स डाल देते हैं, इसे भी हम सौते कर लेंगे। यहाँ पे मैंने वेजिटेबल्स को बॉईल नहीं किया है, कच्चे ही यूज़ किए हैं। तो अब इन वेजिटेबल्स को भी हम सौते कर लेते हैं। साथ ही में इसके अंदर हम बॉइल्ड कॉर्न भी ऐड कर देंगे। अब इन तीनों ही चीज़ों को हमें अच्छे से सौते कर लेना है। वेजिटेबल्स हाफ कुक हो जाए इतना हमें इसे कुक करना है। आप चाहें तो इसे ढक्कन लगाकर भी पका सकते हैं, इस तरह से ये जल्दी पक जाएंगे। इसे हम करीबन 5 से 7 मिनट के लिए ढक्कन लगाकर कुक कर लेंगे। ये वेजिटेबल्स आसानी से पक जाएंगे। अब मैं ढक्कन उठा लेती हूँ। 5 to 7 मिनट्स हो चुके हैं। वेजिटेबल्स ने हल्का सा कलर भी चेंज कर लिया है, मतलब ये पक चुके हैं। अब इसके अंदर हम बॉइल्ड कॉर्न का पेस्ट ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने बॉइल्ड कॉर्न को हल्का सा पानी डालकर मिक्सी में पीस लिया है, जिसकी वजह से एक इसका फाइन पेस्ट बन गया है। अब इस पेस्ट को भी हमें सौते कर लेना है, इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, अब जो कॉर्न का मॉइस्चर है वो सारा उड़ चुका है। अब इसके अंदर हम 1 कटोरी दूध ऐड कर देंगे। सूप में दूध ऐड करने की वजह से सूप ज़्यादा क्रीमी लगता है। आप चाहें तो दूध अवॉइड भी कर सकते हैं, पर इससे इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और टेक्सचर भी क्रीमी लगता है। तो अब हम इसे कुक कर लेते हैं। साथ ही में हम इसके अंदर वाटर भी ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने 2 गिलास जितना पानी लिया है। अब इसके अंदर उबाल आए तब तक इसे हमें पकाना है। अब इसके अंदर हम सॉल्ट की सीजनिंग कर देते हैं। अब इसे बॉयल आने तक हमें कुक करना है। कुछ लोगों को स्वीट कॉर्न सूप के अंदर सिर्फ स्वीट कॉर्न पसंद है, वेजिटेबल्स नहीं पसंद है, तो आप चाहें
तो इसके अंदर जो हमने कैरेट्स और फ्रेंच बीन्स डाले हैं वो अवॉइड कर सकते हैं। देखिए अब इसके अंदर बॉयल आ चुका है। अब हम इसके अंदर कॉर्नफ्लोर की स्लरी ऐड कर देंगे जिससे कि हमारा सूप थिक हो जाएगा। कॉर्नफ्लोर की स्लरी ऐड करने के बाद भी हम इसे 5 से 7 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि कॉर्नफ्लोर भी अच्छे से कुक हो जाए। अब इसके अंदर ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे। ये मैं लास्ट में ही ऐड कर रही हूँ जिससे कि सूप काला ना हो जाए। अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे ताकि कोई भी लम्प्स ना रहे और साथ ही में हम इसके अंदर विनेगर भी ऐड कर देंगे। हमने सूप के अंदर दूध डाला है तो इसलिए विनेगर का यूज़ लास्ट में किया है कॉर्नफ्लोर डालने के बाद, ताकि दूध फट ना जाए। तो ये देखिए अब हमारा स्वीट कॉर्न सूप रेडी है। इसे मैंने सर्व कर लिया है और पार्सले से गार्निश कर लिया है। देखिए कितना इजीली बन गया ये सूप। हम ऐसे सूप बाहर पीते हैं तो ऐसा लगता है कि ऐसे सूप घर पे नहीं बनाए जा सकते हैं, पर ये घर पे बनाना उतना ही इजी है। तो इस मॉनसून सीज़न में ये स्वीट कॉर्न सूप ज़रूर बनाइएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ मैं आप लोगों के लिए लाती रहूं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।